तो कैसे हो आप? आज मैं दिखाता हूँ आपको इलेक्ट्रिक एरिया जो BMS जो बिल्डिंग मेंटेनेंस सर्विस को बोलते हैं, वो मैं दिखाता हूँ आपको, जो कि आपको मैं जेन्युइन बात बताता हूँ। आपको मालूम है कोई वीडियो बनाता हूँ जेन्युइन बनाता हूँ, जेन्युइन पर्पज से बनाता हूँ, इसलिए आप मेरी वीडियो कितना प्यार करते हो। तो चलिए शुरू करता हूँ मैं आपको वीडियो। आज मैं आया हूँ आपका BMS एरिया, इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट एरिया। तो देखते हैं बिल्डिंग इलेक्ट्रिकल एरिया में कैसे काम होता है नहीं होता है। तो बने रहिए मेरे वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक बिना कुछ भगाया स्किप किए। देखते हैं हमारा पैनल बोर्ड। ओके भाई, ये पैनल बोर्ड अल्फनार कंपनी का है, जो बहुत अच्छा कंपनी इलेक्ट्रिकल में। और ये है मेट्रो 44, ठीक। ये देख सकते हो मेट्रो 44 लिखा हुआ भी है, आप देख लो। ओके, तो ये इसका कनेक्शन होता है। ओके भाई, ये देख लो MCB ELCB। फिर बोलना नहीं कि आपने MCB ELCB नहीं देखा, सबका टैग देख लो। ओके, फिर बोलना नहीं भाई आप लोग वीडियो बनाते टैग नहीं दिखाते हो। वायर का टैग चेक कर लो, वायर का भी देख लो टैग है ना। ये देखो वायर का टैग दिखा दिया। तो आप जो मेरे पीछे देख रहे हो पीली वाली वायर, ये सारी वायर जो देख रहे हो आप, कनेक्शन जो देख रहे हो, सारा BMS का केबल है। BMS यानी बिल्डिंग मेंटेनेंस सर्विस। ओके भाई, और मेरी छत, मेरे सर के ऊपर देख सकते हो कितना सारा वायर गया हुआ है, ये सारा बिल्डिंग का काम है। ओके भाई, कोई प्रॉब्लम नहीं है यार। गल्फ में जो बोलता नहीं गल्फ में ऐसा होता है वैसा होता है, कुछ नहीं होता, सब सेम में सेम है। देख सकते हो ये मैं 3 पैनल बोर्ड के पीछे खड़ा हूँ, इसको मैं दिखा 3 पैनल बोर्ड खोल के दिखाता हूँ कैसा है। ये मैंने खोला डोर, देखो ये है MCB ELCB पावर स्टार्टर। ये पावर स्टार्टर का डेल्टा है, ठीक, जो कि लोकेशन ट्रैक करता है किस जगह पे क्या प्रॉब्लम है BMS का। ओके भाई, ये BMS का बोर्ड है। ये जॉनसन कंपनी का जॉनसन कंट्रोलर है, जॉनसन कंट्रोल जो कि अमेरिकन कंपनी है, जॉनसन कंट्रोलर। ये भी सेम सेम है, देख लो ये भी सेम सेम ही, ये भी जॉनसन कंट्रोलर कंपनी का है। और ये BMS का केबल आया हुआ, देखो BMS। ओके भाई, ये है अपना पावर बार, जिसको पावर बार बोलते हैं। इसमें टैग लगा हुआ है, देखो टैग का नंबर लगा हुआ है, देखो टैग नंबर आप चेक कर सकते हो। ओके भाई, ये भी टैग नंबर से काम होता है भाई। ऑल फ्लोर पे इसका काम होता है, जैसे कि आप देख रहे हो। ठीक भाई, अगर मेरी वीडियो को पसंद है तो एक थम्स अप चाहूँगा आपको। ये देखो ये BMS केबल है। ओके, ये भी BMS केबल है। ये आप देख रहे हो फायर अलार्म केबल है, DMS केबल है। मैं बताऊंगा DMS केबल फायर कहाँ पे यूज़ होता है। और ये आपका आता है एनर्जी पावर, जो कि पावर में होता है। ओके, आपने देख लिया, मैंने आपको दिखाया भाई, सेम ऐसा ही है, सेम इंडिया की तरह ही है टोटल। तो भाई देख सकते हो, और मैं इतना पसीना हो रखा हूँ फिर भी यार आप लोगों के लिए मैं वीडियो बनाता रहता हूँ। देख सकते हो मैं कितना हेल्प करके आप लोगों के लिए बनाता रहता हूँ कि जेन्युइन जो चीज़ है, जेन्युइन जो बातें हैं मैं समझाता रहता हूँ। तो BMS केबल का जो होता है, जो बिल्डिंग इलेक्ट्रिकल का काम होता है, कोई हार्ड काम नहीं होता है। MCB ELCB सारा सेम ही होता है, सेम सेम इंडिया की तरह होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होता यार। ठीक, जो लोग बोलते हैं ना MCB या फला प्रॉब्लम होता है, ऐसा कुछ नहीं होता है भाई। इसलिए मैं बाहर आ गया यार, बहुत ज़्यादा गर्मी, बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही थी यार, मैं इसलिए बाहर आ गया थोड़ा। तो भाई मेरी वीडियो को पसंद तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, और फ्रेंड लोगों के साथ शेयर करना कि मैं जो बात बताता हूँ जेन्युइन है या मैं फॉल्स बातें करता हूँ, क्या है नहीं, मुझे बताना ज़रूर। और मैं आपको बताना चाहूँ कि मैं जो भी भाई लोग कंट्री आना चाहते हैं, मैं यही बात बोलूँगा कि आप लोग ज़रूर मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना। और मैं कोई प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ मुझे एक बार मैसेज डालना, मैं रिप्लाई दूँगा। बहुत जो भी हो मैं वहाँ तक हेल्प करूँगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। जो भी कंट्री, जो भी जैसा आना आप मेरे को बताना, मैं आपको बताता रहूँगा। ओके भाई, तो थैंक यू सो मच, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पे। आज के लिए धन्यवाद। एक्चुअली मैं मोबाइल पकड़ नहीं पा रहा हूँ यार, थोड़ा सा मोबाइल हाथ से स्लिप कर रहा है। ठीक, तो थैंक यू सो मच, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक पे। धन्यवाद आज के लिए।